हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी को स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल GSCHV डॉक्टर बी कुमार में। पुराने एज में अगर बहुत ज़्यादा खांसी होता है तो एक और नंबर 1 सिरप के साथ मैं हाजिर हूँ, रेस्पीरा सिरप। रेस्पीरा सिरप बहुत ही किफ़ायती सिरप है। ये बहुत ही सस्ता, सबसे सस्ता सिरप है, लेकिन आपको खांसी में बहुत ही तुरंत आराम देगा। तो दोस्तों, आप रेस्पीरा सिरप लें। हर मेडिकल शॉप पर आसानी से तो मिल ही जाएगा, लेकिन आपको याद है हमारी बात, बिना डॉक्टर के संपर्क में ना ले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपका दिन शुभ हो। थैंक यू सो मच।